देखो गलती से मैंने ना ड्रॉअर खुला छोड़ दिया था बर्तनों का, तो इसको पता नहीं क्या मस्ती सूझ रही है, ये यहाँ पे चढ़ी हुई है और नीचे उतर रही है। ठीक नीचे उतरो, मैं इसे 4 बार बोल चुकी हूँ नीचे उतरो नीचे उतरो, ये उतर ही नहीं है। उसमें कुछ नहीं है, नीचे उतरो। मम्मी आगे पिटाई कर रही कि देख ले, नीचे उतरो। मैं फिर बंद कर दूंगा, देख ले इसको, फिर तू इसी में बंद रहेगी। उतरो नीचे जल्दी उतरो, हाँ नीचे उतरो। ये ऐसे करके पिटाई हो जाएगी, ऐसे करके उतरो नीचे, उतरो जल्दी। ये देखो मेरे को काटने को कर रही है, नहीं है तुमने करने, जब मैं जाइए पिटाई करूंगी। उतरो नीचे, उतरो उतरो जल्दी नीचे। अब इसकी मम्मी पिटाई करेगी, देखो।